started by the Professor Nazir Ashraf Lagari on the request of the team. We have seen small children, we have seen children who were that village and KM itself. It was flooded and there were 9 to 10 feet water उधर आ गया. तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि लोग कैसे सारे के सारे लोग बेचारे चले गए और जो ये सब लोग कर रहे हैं. What are they doing? Asif Saab, his team, and all these people sitting on the stage, they are doing humanity work, and that's what it counts. बच्चों की रजिस्ट्रेशन की थी, उसमें तमाम एंटीजन्स जो एमपीआई के मैन एंटीजन्स थे, क्योंकि दूसरे डिस्ट्रिक्ट से आ रहे थे, तो जनरल के अंदर थोड़ा एक सॉफ्टवेयर में था मसला, तो हमने हल कराया कि ये हिसाब से सामने काफी आती हैं, तो हमने इमरजेंसी टू के लम्स के अंदर अगर सीवियर मैग्नेटिशन के अंदर भेजा जाए तो हिसाब जाए तो मैंने कहा